दस दी। फिर ये लगातार इस चर्च दे विच आए और बहुत सारी इन्होंने प्रॉब्लम सी खांसी दी। ये दस रहे ने कि इन्होंने पंप भी लगवाना पिया सी और पंप भी पंप दे नाल अपने बेटे नूं साह दवांदे रहे सी। ये दस रहे ने कि लगातार चर्च विच आए ले हैंड प्रार्थना तो बाद इन्हां दा बच्चा उस पंप तो आजाद हो चुका है। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। तारीफ करो। जिसे तुहाडी गवाही दे विच लिखिआ 6 महीने तो भी ज़्यादा हो चुका सी, इन्हां नूं खांसी सी लगातार। हाँ जी इन्हां नूं मैਡੀਸਨ खवाई तुसीं? हाँ जी बहुत ज़्यादा मेडिसिन खवाई। फिर डॉक्टर ने दस्सिआ कि इन्हां दे टेस्ट करवाओ। फिर मैं टेस्ट करवाए। मैं इन्हां दे पापा भी बाहर सी, मैं कल्ली जाती सी अपने दोवें बेटे लैके। बड़ी मुश्किल सी जब मेरे बेटे नूं रात खांसी होनी 2 बजे तो लैके 3 बजे तक मेरे बेटे ने खांसी करनी। बहुत बुरा हाल हुंदा सी ते मैं उठ के दुआ करनी। तुहाडी गवाही दे विच लिखिआ इन्हूं पंप भी लग्गिआ होया सी हाँ जी फिर ऑक्सीजन वास्ते। डॉक्टर कहता भी इन्हूं 6 महीने तो बाद साल भर पंप लगाना इन्हूं। फिर मैं रोज़ रोना ਜਦੋਂ मैं खाना खाण तो पहला ਜਦੋਂ मैं सवेर ਨੂੰ खाना बनाना फिर मेरे बेटे की खांसी शुरू हो जानी। मैं उत्थे ही रोक खाना छड्ड के प्रभु जी ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨ ਲੱਪਣਾ ਕਿ ਇੰਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਤੁਸੀਂ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ? बहुत ज़्यादा परेशानी। फिर मैं ਵੱਡਾ ਕਲੂਸਟਰ ਹੋਇਆ ਜੰਡਵਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। फिर मेरी मासी उत्थे सी, मैं प्रार्थना करवाई पास्टर कोलों। पास्टर ने भी प्रार्थना इन्हां दे उत्ते कीती। जो 2-3 बारी मैं चर्च आई तो फिर मेरे बेटे बिल्कुल फ्री हो गया। मेरे बेटे सब तुम तारीफ करो, इस गवाही की तारीफ करो।